अगर आप भी बजीज पालते हो तो ये गलती भूल से भी मत करना, वरना बर्ड की हेल्थ सबसे पहले डाउन होती है। लोग बजीज को सिर्फ सीड देते रहते हैं, ये सबसे बड़ी मिस्टेक है। सिर्फ सीड देने से विटामिन डेफिशिएंसी एंड इम्यूनिटी वीक होती है। इससे बर्ड में 3 प्रॉब्लम पक्की होती है: वीकनेस, फेरर डल होना, फ्रीक्वेंट सिक होना। ये सब ओनली सीड देने से होता है। नेचर में बजीज सिर्फ सीड्स नहीं, 15 से 20 टाइप की फ्रेश ग्रीन एंड ग्रास खाता है। डेली डाइट में ये इंक्लूड करो: 70% सीड मिक्स, 20% वेजिटेबल, 10% कैल्शियम एंड मिनरल, और फ्रेश पानी रोज चेंज करो। बजीज की बॉडी छोटी होती है, इसलिए फॉल्टी डाइट का इफेक्ट 24 घंटे में दिखना शुरू हो जाता है। डाइट इज इक्वल टू लाइफ लाइन, इसलिए आप भी अगर बजीज पालते हो सिर्फ सीड्स वाली गलती मत करना। हेल्दी डाइट दोगे तो बर्ड एक्टिव, साइन और लॉन्ग लाइफ देता है।